अस्सलाम वालेकुम, मैं सईद खान तुसा देखते पावे यूट्यूब चैनल मिठू टीवी। तो दोस्तों ई टाइम ये असा लाल सर अद्धे दे खड़े मार्केट के सामने तो ये बुलडोज़र का काम किया है तो बुलडोज़र को तैयार करते ई टाइम असा लड़ना है। तो तुसा साढ़े नाल रहो, सारे चैनल को सब्सक्राइब करे सो, सारी वीडियो पूरी देख सो, सारी हौसला अफजाई करे सो। तो तुसा हुण साढ़े नाल रहो, असा कोई बुलडोज़र दिखावना है तो नाल ये ट्राला बनता भी है। तो ये ट्राला तैयार थी गया तो ई टाइम अस लड़ाई भी दिखावनी। ट्राला खड़ावन वास्ते खड्डा बने ने पे असा भाई जरा ये ट्राला इतने करे खड़ वंजे। उत्ते मार पी के नाल ही कच्ची जगह से खड्डा बने ने पैंदा। ये उस्ताद भाई साहब ठिकानार इंशाल्लाह जिमें हुणे ट्रैक्टर लैसन ते वाला सा इंशाल्लाह तो आपको वीडियो मजीद दिखे सू खड्डा इंदा जड़ा बन गया जिले का। दोस्तों देते प्यास ई टाइम एच कोने इंदे नवे लाया से जेड़े लोग समझने ब्लेड दे एच कोने ते ब्लेड जड़ना उच्ची नीवी करने वास्ते एडजस्ट उस्ताद होना की ते ये हुण ब्लेड को चेक करने पैन। ये इंदी एडजस्ट वास्ते से जड़ा ने काम करने पैने ओरली साइड हुण बांधी वैसी देते प्यास। एडजस्ट करने पैन अगर इको ज़्यादा टाइट करे सन तो वाले पासा पटीज वैसी लेकिन ओरली साइड ज़्यादा जिक्की थी नहीं वैसी उस उस्ताद होरी दे पावे हुण तले ब्लेड लाते ही टाइम सिर्फ ये तले ट्राला खड़ावन की जगह बने ने पैन। ट्राला आसानी नाल खड़ संगे। दोबारा कई नाल थी मतलब से पूर किंसू एक खड्डा लेने पे सिर्फ जड़ा ट्राला खड़ावन वास्ते ट्राला जिमें आते इन खड़ा तो को लड़ना है इंशाल्लाह। मोटरसाइकिल गोटा में ओ मोटरसाइकिल इनकी कटाई करने पैन सी दे पास टाइम वो बन गए थे हुण इंशाल्लाह जिमें ट्राला लेने अस जरूर दिखे। दोस्तों ही टाइम ट्राला तैयार थी गए तो गड्डी को सलाह मरे ने पैन इंशाल्लाह हुण घेना ने ते को लेने गड्डी स्टार्ट थी गई
ते ट्राला जड़ा ना मजीद जड़ा ना पासे कीतियां ने। टाइम दोस्तों ट्राला आ चुका है, इंशाल्लाह ट्राला इतना लेने ट्राला ला ते गड्डी जिमें लोड कर देनी। तुसा सारे नाल रसो इंशाल्लाह। ये हुणे तो आपको लोडिंग दिखे ने गड्डी दी। ट्राला आई गया, इशारा दे भाई, इशारा दे किथे आसी। ठीक है ठीक है ठीक ठीक है, सही है। और दही पास नहीं ज़बरदस्त लग गया। तो दोस्तों ही टाइम ट्राला लग गया। तो दोस्तों ही टाइम बुलडोज़र भी स्टार्ट करने पैन। ऐसी गड्डी स्टार्ट की गई इंशाल्लाह। तो आपको लोडिंग दिखाने। तो दूजा ये जी वीडियो है खास कर साजिद, मेरे दो बेटे उन्होंने नाम है साजिद सईद ते सगीर सईद। साजिद सईद ते सगीर सईद वही टाइम रत्तर टिब्बे काम करें उन्होंने वास्ते खास कर वीडियो बनाते सब भेजने पे। ऐसे ही टाइम लड़ने पे इंशाल्लाह। यही टाइम ट्राला लग चुका है, बहुत वड्डी गड्डी है 85। अल्लाह खैर करे तो हुणे चढ़ वैसी तो इंशाल्लाह गया। ऐसे लदीज गया ट्राले ते पहुंचा इंशाल्लाह ज़बरदस्त। इस शहर के लड़न का तरीका सब आपको दिखाया दसाया से। यही टाइम गड्डी का आकर पीछा चौगी। यही टाइम गड्डी का पीछा हूँ तले पै गया तो इंशाल्लाह गड्डी। तो दोस्तों ही टाइम ट्राले के उत्ते लदीज गए इंशाल्लाह नाल खैर खैरियत देते। हूँ उस्ताद हो रही है गड्डी छिके सन, अल्लाह खैर करे तो टुर पवे बस गड्डी। गड्डी फस गई। निकल गए रोड के उत्ते नाल खैर दे लदीर गए सही। तो जिन्हें लोग सारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करें सन। इंशाल्लाह सब को नवी वीडियो बना तो दिखे। उस टाइम तक सबको इजाज़त दे सो। अल्लाह हाफिज़।